अभी किचन में आए हैं तो थोड़ा बहुत पसीना इतना नहीं आ रहा, लेकिन जैसे फिर टाइम बढ़ता जाता है, आपको पता है, फिर गर्मी बढ़ती जाती है और पसीने आने शुरू हो जाते हैं। अब जो है हम अपने दूध को देख लेते हैं कि हमारा दूध को बॉयल आया है या नहीं आया। आपको दिखाते हैं कि दूध जो है हमारा थोड़े थोड़े बबल्स बनना शुरू हो चुके हैं उसमें, और चीनी जो है वो भी मैंने मेजर करके ले ली है। ये देखें जी, आग जो है हमने जला ली है और देगची ऊपर रख दी है, हमने चूल्हे पे चढ़ा दी है। अब इसमें डालेंगे हम दूध और आपको बताएंगे कि हम जो है आज हम रेसिपी तैयार कर रहे हैं खीर की, बहुत ही अच्छी सी, बहुत ही टेस्टी सी। अगर किसी को पसंद आए तो वो ज़रूर इस तरह से बना सकता है, क्योंकि ऐसे तो काफ़ी घंटे और काफ़ी टाइम लग जाता है, लेकिन जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ आज, वो बस आपकी खीर जो है तकरीबन आधे घंटे में तैयार हो जाएगी। ये देखें, पानी था, इसमें बबल्स बन रही हैं। हम जो है मैंने कहा चलो कुछ खुश्क हो जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे दूध। बिस्मिल्लाह। ये देखिए, ये 1.5 लीटर की बोतल है। ये बर्तन मैंने इसलिए खुला लिया है कि फिर बाद में जो है मसला होता है। ये लें जी, ये दूध डाल लिया देगची में। अब जो है दूसरी बोतल डालेंगे 1.5 लीटर की। ये फिर जो है एक वाली बोतल से थोड़ा सा दूध जो है वो हमने निकाला था, चाय बनाई थी भाई के लिए। तो ये तकरीबन होगा, मतलब 1.5 लीटर के हैं तो 3 लीटर, और ये भी 1 से ऊपर होगा, 4 लीटर से ऊपर ही होगा कुछ। इसको जो है अब हम बॉयल आने तक छोड़ देते हैं और अब दूसरा काम देख लेते हैं। राइस जो हम लेने हैं, अगर आप 1 किलो दूध में बनाएंगे तो आधा कप के करीब होना चाहिए, और ये जो है हमारा आधे कप से जो, मतलब ये 2 कप की मेजरमेंट में है, क्योंकि ये बड़ा कप है तो इसलिए ये इसी में, मतलब मैंने मेजर किया है तो तकरीबन 1.5 कप से थोड़ा सा ऊपर जो है हमारे ये राइस हैं। इनको जो है ये साफ़ सुथरे हैं, मैंने देख लिया है, थोड़ा सा वो कर लिया है। तो अब जो है इसको धो लेंगे अच्छे से, और अच्छे से धोने के बाद जो है बाद में इसका क्या प्रोसेस होगा वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। वो चीज़ जो है वो टिप वो लाजमी है, उसी के साथ ही हम इतनी जल्दी खीर बना पाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने ईमान में रखे, जहाँ रहें खुश रहें, खुशियाँ बांटें, पॉजिटिव रहें और दूसरों की मदद करें। अल्लाह पाक आप सबको अपने ईमान में रखे और अल्लाह पाक की रहमत और बरकत हमेशा आप पर नाज़िल होती रहें। आमीन सुमा आमीन। इसी दुआ के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और आज के व्लॉग में फ़िलहाल जो है मैंने जैसे कि आपको दिखाया है, दूध जो है देगची में डाली है हमने। हम बनाने वाले खीर एक अलग तरीके से, ऐसी खीर बनाएंगे जिस पे घंटों लगते हैं, लेकिन टाइम हमारा आधा घंटा लगेगा और हमारी खीर जो है बिल्कुल वैसे ही तैयार होगी। उसमें एक स्पेशल टिप, वो आपके साथ शेयर करेंगे। अभी जो है फ़िलहाल ये देखें जी, ये जो चावल हैं ये मैंने भिगो के रख दिए हैं पानी में, इनको अच्छे से धो लिया और पानी में भिगो दिया है। और दूध को जो है वो हमने चूल्हे पे चढ़ा दिया देगची में डाल के, और ये कुछ चावल थे ये गिर गए थे तो इसको बाहर डाल देंगे परिंदों को, क्योंकि यहाँ पे जो है कोई भी चीज़ हमें ज़ाया नहीं करनी चाहिए। अल्लाह पाक की हर नेमत जो है हमारे लिए बहुत अहमियत की हामिल है और हमें इसकी अहमियत करनी भी चाहिए, इसको ज़ाया नहीं करना चाहिए। तो इसको बाहर मैं डाल के आती हूँ। ये चिड़िया परिंदा वगैरह होगा तो वो खा लेगा। इसको जी हम डाल देते हैं, इधर दीवार पे रख देते हैं थोड़ा थोड़ा करके, यहीं से जो है वो ले लेंगे। और बाकी मौसम जो है आपको पता है बहुत ही शदीद गर्मी है इस वक्त। अभी अभी किचन में आए हैं तो थोड़ा बहुत पसीना इतना नहीं आ रहा, लेकिन जैसे फिर टाइम बढ़ता जाता है, आपको पता है, फिर गर्मी बढ़ती जाती है और पसीने आने शुरू हो जाते हैं। अब जो है हम अपने दूध को देख लेते हैं कि हमारा दूध को बॉयल आया है या नहीं आया। आपको दिखाते हैं कि दूध जो है हमारा थोड़े थोड़े बबल्स बनना शुरू हो चुके हैं उसमें, और चीनी जो है वो भी मैंने मेजर करके ले ली है। ये जी, ये देखें जी, इस कप में मैंने ले ली है। अब हर किसी को अपने टेस्ट के मुताबिक डालनी होती है, कि मैंने सोचा भाई 4 लीटर से ऊपर थोड़ा सा दूध है तो इतनी चीनी डाल देते हैं और टेस्ट के लिए। और ये देखें जी, ये थोड़ा सा चीनी जो है जम चुकी थी क्योंकि पानी था उसमें कप में,
तो इसलिए वो थोड़ा सा जो छींटे होने लग गए हैं दूध के। अब हम देखते हैं दूध को कि हाँ जी, तो इसमें जो है हम अब जो मेन स्टेप है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जैसे हमारे चावल को अच्छे से धो के उसके बाद जो हम इसको डाल देंगे। अगर आपके पास जूसर है तो आप उसमें डाल सकते हैं, मतलब सारा एक साथ हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास जूसर नहीं है तो हम जो है इसको छोटी ग्राइंडर में डाल सकते हैं। हमारा दूध जो है बॉयल हो रहा है तब तक ये तो मैं दूध देखने के चली गई थी, उसको बॉयल आ रहा था। मैं सोचा तो नीचे ना गिरना जाए चूल्हे पे, क्योंकि ये खास ख्याल करें दूध जो है वो गिरना नहीं चाहिए। ये देखेंगे, इसको जो है हम इसमें डाल देंगे। जितनी दाल में अच्छे से हमारा ग्राइंड हो जाए उतना ही हम इसको डाल देंगे। और उसके बाद जो है हम इसमें थोड़ा सा जो है पानी मिक्स कर देंगे, क्योंकि ऐसे जो है फिर खुश्क हो जाता है और ग्राइंड नहीं होता। तो अब जो है हम इसको बंद करके जूसर पे जो है ग्राइंड कर लेते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं कि कैसा, मतलब किस शेप में ये हमारे पास आई है और किस शेप में हमें इसे कब तक ग्राइंड करना है कि ये इस शेप में आ जाए। जी, तो हमने जो है ग्राइंड वाली डब्बी को जो जूसर पर रख दिया है। अब इसको ग्राइंड करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये राइस और हमारा पानी जो इसमें है। और अब हम जूसर को चलाते हैं। राइस हमने 1.5 कप लिया है, उसको जो हम ब्लेंड कर देंगे अच्छे से। बिल्कुल ऐसा समझ लें कि जितना भी जल्दी आपको खीर बनानी है उतना जल्दी जो है उतना ज़्यादा आपने इसको मिक्सी में डाल के मिक्स कर लेना है। बिल्कुल छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स बन जाए, छोटे छोटे बिल्कुल हिस्सों में। जब ये चेंज हो जाएगा तो जल्दी जो है हमारी खीर तैयार हो जाएगी। और फिर जो है जब ये हमारा मिक्स हो जाएगा तो हम इसको जो है निकाल लेंगे इस चम्मच की मदद से। किसी भी बाउल में आप निकाल सकते हैं। और ये देखिए, ये बिल्कुल आपको मैं नज़दीक करके दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरह का जैसे मतलब आटा टाइप हो चुका है। निकल गया है। और बाकी भी इसी तरह से हम ये देखें, जो दूसरी दाल भी हमने ग्राइंड कर लिया है और उसको जो है अच्छे से हमने निकाल लिया है। हमारी रेसिपी जो खास टिप है वो तकरीबन तैयार हो चुकी है। इसको जो है हम अच्छे से निकाल लेंगे। कोई भी ज़रा कोई भी थोड़ी सी चीज़ भी जो है वो हमने ज़ाया नहीं कर। जी, तो अब चलते हैं चूल्हे की तरफ, क्योंकि हमारा पेस्ट जो है ये देखें जी रेडी हो चुका है। अब इसको हम जो है, जैसे हमारे दूध को बॉईल आ रहा है तकरीबन कोई 10 मिनट तक जो है उसको जो है बॉईल आ चुका है। और अब जो है हम इसको डाल देंगे दूध में, जो पेस्ट हमने बनाया है। इसमें जो हम डाल देंगे वही वाला पेस्ट जो हमने रेडी कर रखा है। ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, इसमें गर्म दूध में अच्छे से बॉयल होगा तो ठीक हो जाएगा।
ये हमने बना लिया है बादाम का पेस्ट, इसको ग्राइंड कर लिया है बादामों को। और मतलब पेस्ट इसलिए बोल रही हूँ कि ये बिल्कुल बारीक हो चुका है। इधर देखिए ये पाउडर की फॉर्म में आ चुका है, तो इसको भी हम डाल देंगे अब खीर में। ये देखें जी, जो पाउडर हमने बनाया है बादाम का, उसको जो है हमने डाल दिया है खीर में। और अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये अब इसको जो है हमने मिक्स कर दिया, इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से, ताकि ये पूरी खीर में जो है अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छा सा टेस्ट आए इसका। ये देखें, ये जो है हमारी इलायची हल्की सी क्रश कर दी है मैंने। ये डालनी सबसे पहले थी, लेकिन मेरे जहन से निकल गया है क्योंकि गर्मी आपको पता है इतनी शदीद है। तो अब इसको डालेंगे। बिस्मिल्लाह, इसको हल्का हल्का क्रश कर लिया है मैंने क्योंकि क्रश करके डालें तो भी इसकी जो खुशबू है वो बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से जो है उसमें खीर से आती है। इसीलिए जो है मैंने अभी डाल दी है इसमें इलायची और इसको मिक्स कर रहे हैं। हम इसमें डाल रहे हैं हमने जो खुश्क धनिया और गरम मसाला, ये सारी चीज़ें जो हैं ये मिक्स कर ली हैं। तो अब इसलिए डाल रहे हैं हम चिकन में, क्योंकि काफ़ी मिकदार में चिकन है तो इसलिए हम ज़्यादा डाल रहे हैं। और अब इसमें हम डाल रहे हैं जी लहसुन। ये देखिए, ये भी हमने डाल दिया। ना बर्तन थोड़ा सा जो है हमारा, हम प्रेशर कुकर ले लिया है, तो बड़ा बर्तन लेते तो फिर अच्छे से हो जाता। अभी खैर इंशाल्लाह अच्छा हो जाएगा। ये देखिए, इसको मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो है पूरे चिकन में जो है हमारा। अब डाल रहे हैं इसमें हल्दी, क्योंकि हल्दी भी जो है एक ज़रूरी हिस्सा है सालन का। ये देखें, टमाटर जो है वो भी हमने डाल दिए हैं। अब इसमें हम साबुत जो है सब मिर्च डालेंगे, क्योंकि इसका टेस्ट अलग होता है। जब ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाती है तो बहुत ही मज़ेदार सा सालन तैयार होता है। ये देखें जी, थोड़ी सी हमने 1 चम्मच करीब जो है दही डाली है। हमारा सालन तैयार हो रहा है और तब तक जो है मैंने सोचा कि मैं हमें आटा निकाल के दे दूँ वाटर में। ये देखें, ये जो है आटा मैंने निकाल लिया है, इसको अम्मी को देते हैं और गूंदेंगे जी। तो ये देखें, हमारा चिकन जो है वो तैयार हो चुका है। ये देखें जी, हमारा सालन जो है वो तैयार हो चुका है और इसको डाल लिया हमने इस बर्तन में, इस डोंगे में डाल लिया। अब जो है इसको, ये देखें जी, ये जो है हमारी खीर तैयार है माशाल्लाह, बहुत ही टेस्टी सी। ये आपको नज़र भी आ रहा होगा, बहुत ही मज़ेदार सी। जैसा कि आपने देखा, मैंने आपको कल के व्लॉग में बताया था बाबा की जो है ख़त्म का जो है हमने एहतमाम किया था बरसी का। तो ये सारी इंतज़ाम उसी का था। ये खीर भी मैंने उनके मतलब ख़त्म के लिए बनाई थी, और ये उसके बाद जो हमने चिकन बनाया था। ये दोनों की रेसिपी आपके साथ शेयर किया। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अल्लाह पाक आप सबको अपने सामान में रखे, जहाँ रहें खुश रहें, खुशियाँ बांटें, पॉजिटिव रहें। तो आज का व्लॉग यहीं पे करते हैं एंड इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए इस मशीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। और ये है जी बोतल, ये हो गया दूध।